हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आशा और आत्मविश्वास से कहता हूँ आप लोग स्वस्थ और मस्त। और जो लेबर होगा वो मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, जो कंपनी में काम करते हैं, क्योंकि तुम्हारा भाई भी लेबर है एक और काम करता है। तो तुम्हें पता है यार लेबर की ज़िंदगी कैसी होती है। काम कराते हैं रात भर, तनख्वाह देते हैं शाम भर। तो कई लोगों को तो बादल सरकार ने घर भी दिया है, जैसे कि लड़का जा रहा है और काम इससे भी कराया जाता है। पर सोचो यार, ब्याह के बाद इनका 10-12 हज़ार में क्या होगा। तो आप लोग समझ सकते हो। और मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और सरकार से मेरी गुजारिश है कि हम लेबर की तनख्वाह कम से कम 20-20 हज़ार की जाए। 8 घंटे का तो कम से कम 15 हज़ार करो यार। थैंक यू।